तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं कॉशनिज कंपनी का G4000। ये गेमिंग प्रो गेमिंग हेडसेट है विद RGB लाइट्स। और अगर इसकी डिब्बे की क्वालिटी की बात कर ले तो सही है, फ़ाइन है इसकी पैकिंग क्वालिटी। और अगर इसकी अब एक सेकेंड, अब अगर इसकी ऑपरेशन और इसकी स्पेसिफिकेशन की बात कर लें तो ड्राइवर डायमीटर 50 mm की इसके साथ आपको केबल मिलेगी। फ्रिक्वेंसी जो इसकी की 20 हर्ट्ज़ और 20 K हर्ट्ज़ होगी। सेंसिटिविटी इसकी, खैर कौन इसको पढ़ता है इतना। और LED लाइट भी दिया हुआ है इसमें। ऑपरेटिंग करंट 100 mA। और हेडसेट की जो इंटरफेस है वो USB प्लस 3.5 mm की स्टीरियो मिलेगी आपको इसके अंदर। और फंक्शन गेमिंग, चैट, माइक्रोफोन ऑन ऑफ के बटन आपको साथ बाहर मिलेंगे। LED लाइट का भी ऑप्शन मिलेगा आपको बाहर, और वॉल्यूम कंट्रोल का भी मिलेगा। बैक अगर इसकी स्पेसिफिकेशन पे बात कर लें तो ये आ गया गेमिंग हेडसेट। ये पता नहीं क्या लेकिन ख़राब हुआ है। फॉर PC गेम रेड G4000 USB प्लस 3.5 mm और फ्रॉम UK, यूनाइटेड किंगडम। और साथ में भी ये दिया हुआ है। ये तो हो गया इसके डिब्बे की बात। अब बात कर लेते हैं इसके हेडसेट की। बेसिकली मैं इसको यूज़ कर रहा था और मेरे पास डिब्बा विब्बा सब पड़ा था, तो मैंने सोचा चलो इसकी अनबॉक्सिंग ही करके बना देंगे, लोगों को भी पता चले कि ये जो आम हेडसेट हैं इसकी कॉस्ट ऑलमोस्ट मार्केट में 2500 है। 2500 है इसकी मार्केट प्राइस कराची के अंदर, जहाँ से मैंने बाय किया है। अब ये नहीं समझेगा मैंने सदर से बाय किया, क्योंकि हर चीज़ सदर में नहीं, और भी मार्केट है वहाँ पे भी हर चीज़ अवेलेबल होती है। नहीं तो कुछ लोग कमेंट करते हैं कि भाई सदर से ही लिया होगा ना। नहीं भाई, हर चीज़ सदर से नहीं आती। हम कोई और भी बहुत सी मार्केट है वहाँ से भी बाय करते हैं। तो ये आ गया इसका हेडसेट, देख सकते हैं ब्रांडिंग हुई हुई है जो उन्होंने कॉपी की हुई है। साथ में ये माइक आया हुआ है इसके, और इस पर दिया हुआ है, ये फोकस में क्यों नहीं आ रहा, एक सेकेंड अब आएगा। ये हो गया फोकस, आ गया गेमिंग हेडसेट। और अगर इसकी ये जो माइक है, अगर मैं इसकी बात करूं तो VIP जिसको कहते हैं माइक है ये, क्योंकि मैंने जो पर्सनली ये यूज़ करा है हेडसेट, मुझे बहुत पसंद आया। देख रहे हैं ये उखड़ा ये उखड़ना शुरू हो गया है। ये आ गया L और ये आ गया R। ये इसका मॉडल भी दिया हुआ है, ये रहा मॉडल G1400, मेड इन चाइना। अब मैं इसके ऊपर सोच रहा हूँ नए ये पफ चढ़ाऊँ। वैसे अगर इसकी क्वालिटी वाइज की बात की जाए तो प्लास्टिक में, टोटली प्लास्टिक बिल्ड है और परफॉर्म दिया हुआ है। और अगर बात कर लें तो वैसे तो बहुत मज़ा आता है चलाने में। और अगर इसकी वॉइस क्वालिटी की बात कर ली जाए तो VIP जिसको कहते हैं वॉइस क्वालिटी, मतलब ख़राब कहीं नहीं होगी, ना आवाज़ फाड़ेगा। और बेस भी बिल्कुल अच्छी है इस हेडसेट की। और ये देख सकते हैं आप इसके साथ, फोकस है बढ़िया सही है। ये आ गया वॉइस कंट्रोल, ये आ गया इसके साथ वॉइस कंट्रोल। और ये आ गया माइक ऑन ऑफ का, इसमें आप अपनी मर्ज़ी से माइक ऑपरेट कर सकते हैं ऑन या ऑफ़। ये पीछे इनकी ब्रांडिंग आ गई कॉशनिज की। और केबल तो देख ही सकते हैं कि केबल इसकी बहुत लंबी आई है। इजीली आप इसको किसी भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। आगे USB 3.0 और ये आ गई इनकी केबल्स। ये है माइक के लिए और दूसरी स्टीरियो के लिए, कि आप इसमें इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं। वैसे आपको इसके लिए किसी और सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि वॉइस कम आ रही। वॉइस क्वालिटी बहुत अच्छी है, माइक क्वालिटी भी बेस्ट है। ये ज़्यादातर जब मैं PUBG खेल रहा होता हूँ तब यूज़ करता हूँ। तो अगर आपके पीछे फ़ैन भी चल रहा होगा ना, तो ये जो माइक है तो इसके अंदर भी बहुत कम चांसेस, मतलब जब भी मैंने प्ले कराया और मैंने लोगों से पूछा कि भाई आपको मेरे बैकग्राउंड की तो वॉइस नहीं आ रही, तो बोलते हैं नहीं सिर्फ आपकी वॉइस आ रही है। मतलब इसका माइक ऑप्टिमाइजेशन इतना अच्छा है कि बैकग्राउंड की वॉइस को बहुत लो कर देता है, और आपकी जो जो आपके माउथ के करीब होता है तो उसकी वजह से ये सिर्फ आपकी वॉइस ज़्यादा कैच करता है, और पीछे की जो बैकग्राउंड वॉइस होती है उसको बहुत कम कैप्चर करता है, बेशक आपका फ़ैन क्यों ना हो। तो बस ये थी कॉशनिज गेमिंग हेडसेट की रिव्यूइंग वीडियो। अगर आप चाहते हैं मैं इसके ऊपर पूरी वीडियो बनाऊं जिसमें आपको गेम प्ले दिखाऊं और इसकी पूरी रिकॉर्डिंग दिखाऊं कि कैसा करता है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ आई नीड योर सपोर्ट।
लाइक करें, शेयर करें, प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आप व्यू कर रहे हैं भाई। फ्री का सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब कर दो कि मैं भी थोड़ा मोटिवेट हो सकूं और वीडियोस बनाने के लिए। माना भी इतनी अच्छी वीडियोस नहीं बन रही, लेकिन आगे आके जब होगा, बड़े सेटअप पे जाएंगे तो फिर इंशाल्लाह अच्छी वीडियो बनेंगी। तो फिर थैंक यू फॉर वॉचिंग।